अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके मोबाइल में भी बहुत ज़्यादा डस्ट है, आपके मोबाइल के स्पीकर के अंदर बहुत ज़्यादा डस्ट है और आप उससे अपने मोबाइल को साबित करते हैं कि ये इस डस्ट की वजह से हमारे मोबाइल का जो स्पीकर है वो अच्छे से आवाज़ नहीं देता। और इसके अलावा ये स्पीकर्स की आवाज़ को हम किस तरह से बेटर बना सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि और इस तरह की वीडियो आपको मिल सकें। तो सबसे पहले मैं आपको एक और चीज़ बताता चलूँ कि ये जो हमारे मोबाइल में आप डस्ट की प्रॉब्लम को निकालना चाहते हैं, उसके लिए आप किसी ब्रश वगैरह या किसी मोबाइल मैकेनिक के पास जाके इसे ठीक भी करवा सकते हैं। और इसके अलावा ज़रूर किसी के पास जाने की वैसे ज़रूरत ही नहीं है। आजकल हमें ऐसे ऐसे एप्लीकेशंस का मुज़ाहरा करने को मिलता है जिससे हम अपने घर बैठे ही मोबाइल को ठीक कर सकते हैं, अपने मोबाइल की डस्ट को निकाल सकते हैं। तो इसके लिए जब हम जैसे ही अपने प्ले स्टोर को ओपन करेंगे, आप अपने प्ले स्टोर को ओपन करिए और करते ही आप यहाँ पे एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है आई थिंक सॉरी मैं एक मिनट, आपको सर्च बार में आप जाइए। जाने के बाद यहाँ पे स्पीकर, जी स्पीकर स्पीकर क्लीनर, जैसे स्पीकर क्लीनर सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद आपको कुछ एप्लीकेशंस यहाँ पे दिखाई जाएंगे। उनमें से आप कोई, ये मैं तो ये वाली यूज़ करता हूँ, मेरे कुछ इस तरह की अवलिन तो प्रो है नहीं, बट आप अपने मोबाइल में, अगर आपके मोबाइल में पानी का ड्रॉप चल जाता है, कचरा चले जाता है, या इसके अलावा कोई और प्रॉब्लम बन जाती है, मोबाइल के अंदर कोई छोटी मोटी चीज़ रात वगैरह चले गए हैं, तो ऐसी वैसी कोई बात नहीं, आप इसे इंस्टॉल करिए। और इंस्टॉल करने के बाद आपको मैं अब इंस्टॉल करने के बाद इसका तरीका बता देता हूँ कि ये हमारे मोबाइल पे क्या असरअंदाज करता है और किस तरह से हमारे स्पीकर को ओके करता है। तो जैसे कि मेरे इंस्टॉल हो चुकी है, और इंस्टॉल करने के बाद हम इसे बैक करेंगे। बैक करते ही हम इस एप्लीकेशन को आप वहाँ से प्ले स्टोर से डायरेक्ट भी ओपन कर सकते हैं, लेकिन मैं बैक आके आपको क्लियरली चेक करवाने के लिए, अब ये देखिए उसने लिखा हुआ है क्लीन स्पीकर। तो मैं आपको एक और चीज़ बताता चलो, ये मेरी रिकॉर्डिंग में आपको ये आवाज़ नहीं आएगी जो ये दे रहा है। तो आपको मैं बता दूं कि ये जो हमारे मोबाइल में ये जो एप्लीकेशन है, ये एक ऐसा काम करती है कि ये जो हमारे मोबाइल की इंटेंसिटी, स्पीकर इंटेंसिटी के लिहाज से इसमें एक बिगड़ाव, आवाज़ की जो बिगड़ाव होती है वो इसके अंदर पैदा करती है, जिसकी वजह से हमारे मोबाइल के अंदर डस्ट बिल्कुल क्लीन हो जाता है। जैसे कि बहुत ही जो हमारे मोबाइल के स्पीकर के लिए गलत असरअंदाज होती है, जिससे हमारे स्पीकर को नुकसान भी हो सकता है, फट भी सकता है। तो वो इस तरह की आवाज़ हमारे इंटेंसिटी के लिहाज से ही इसमें ये आवाज़ देती है, जिसकी वजह से हमारे मोबाइल के अंदर जो डस्ट होती है वो इजीली निकल जाती है। और अगर आपके मोबाइल के कैमरा फ्रंट पे भी स्पीकर है या साइड पे स्पीकर है तो ये वो काम कर लेगा इजीली तरीके से। क्योंकि ये जो आवाज़ है ये स्पीकर से ही निकलती है, और स्पीकर से निकलने के बाद ही ये हमारे स्पीकर को साफ़ करती है। तो आप जैसे ये देखिए, अगर आपको महसूस हो रहा है कि आपका मोबाइल अच्छे से वर्क नहीं करेगा तो आप यहाँ से डायरेक्ट ये देखिए स्टॉप के ऑप्शन से स्टॉप भी कर सकते हैं, बट मैं इसे स्टॉप नहीं करने वाला ताकि आपको क्लियरली पता चल सके। तो जैसे कि अब ये देखिए मेरी क्लीनिंग होने क्लियर हो चुकी है मेरी क्लीनिंग, ये देख सकते हैं उसने ये ऑप्शन दे दिया। अगर ये रीस्टार्ट करेंगे तो ये दोबारा से होना शुरू हो जाएगी। ये उसने साउंड टेस्ट क्लिक किया, और देखिए साउंड टेस्ट का मतलब होता है कि अब हम अपने पहले इसे यूज़ करने से पहले साउंड टेस्ट करें, और इसके बाद जब हम अपने साउंड को टेस्ट करें तो काफ़ी ज़्यादा फ़र्क नज़र आएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों खुदा हाफिज़ और शुक्रिया।